नमस्कार दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सामने लगे बेल आइकन पर क्लिक कीजिए जिससे हमारा आने वाला हर नया वीडियो आपको मिल सके सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे कफ सिरप के बारे में। हमारे एक व्यूवर्स हैं गोपाल भाई, जिन्होंने कहा है कि कौन सा कफ सिरप अच्छा होता है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो बना लें जिसके सर्दी का मौसम में हर किसी के काम आ जाए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि कफ क्या है। कफ का नॉर्मली मतलब होता है खांसी, ठीक है। जैसे कि आपके कोई भी एयर पाइप है, एयर पाइप की जो हमारे लंग्स हैं, लंग्स की जो ट्यूब्स होती हैं, जिसमें अगर कोई इन्फेक्शन हो जाए या कोई एलर्जेंस आ जाए या कोई भी सूजन्स वगैरह आ जाती हैं, तो हमारे वहाँ से एक सिग्नल भेजा जाता है हमारे ब्रेन में होता है कफ सेंटर, ठीक है। उस सेंटर वो वापस सिग्नल भेजता है वहाँ पर और उसको एक्सपेल आउट करता है, मतलब खांसी के रूप में हमें एक प्रोसेस देता है कि जल्द से जल्द वो हमारे एलर्जन हमारे खांसी के द्वारा बाहर आ जाए। तो एक सिंपल सा प्रोसेस रहता है और नॉर्मली हम समझ सकते हैं कि ये एक बढ़िया प्रोसेस भी है, क्योंकि अगर कोई एलर्जन्स हमारे एयर पाइप में जाते हैं तो हमारा वो जो ब्रेन है उसको सिग्नल देता है और उसको बाहर निकालने की कफ के रूप में बाहर निकालता है, ठीक है, जिससे हमें खांसी होती है, ठीक है। एक नॉर्मल सा ये प्रोसेस रहता है खांसी का। अब बात करते हैं खांसी कितने टाइप की होती है। खांसी नॉर्मली दो टाइप की होती है, एक की होती है ड्राई कफ, एक होती है वेट कफ, ठीक है। ड्राई कफ का मतलब होता है सूखी खांसी और वेट कफ का मतलब होता है गीली खांसी, ठीक है। ड्राई कफ में क्या होता है कि अब जब आप खांसते हो तो किसी टाइप का बलगम नहीं आता है आपके मुंह में, एक नॉर्मल खांसी होती है, ठीक है। लेकिन वेट कफ में, गीली खांसी में जब आप खांसते हो तो आपके मुंह में बलगम का एहसास होता है जिसे आपको बाहर निकालना पड़ता है, ठीक है। दोस्तों, अगर आपको कफ होता है, अगर आपको खांसी होती है तो मेडिकल स्टोर पे जाते हो तो मेडिकल स्टोर वाला आपको वही खांसी की सिरप देता है जिसमें उसका ज़्यादा मार्जिन रहता है, ठीक है। तो आपको ध्यान क्या रखना है, अलग अलग खांसी में अलग अलग केमिकल्स होते हैं, ठीक है। अगर आपको सूखी खांसी है, ड्राई कफ है, तो एक केमिकल्स होता है उस कफ सिरप के ऊपर, उसका आपको ध्यान रखना है, जिसे कहते हैं डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन। ये वो केमिकल्स होता है जो हमारा कफ सेंटर होता है ब्रेन में, उसको सप्रेस करता है, जिसके कारण हमारी खांसी बंद हो जाती है और खांसी में हमें आराम मिलता है, ठीक है। अगर आपको गिल्ली खांसी है, ठीक है, तो गिल्ली खांसी में भी अलग केमिकल्स होते हैं। दो टाइप के केमिकल्स होते हैं, एक तो होते हैं म्यूकोलाइटिक एजेंट, एक होते हैं एक्सपेक्टोरेंट, ठीक है। म्यूकोलाइटिक एजेंट वो एजेंट होते हैं जो आपके जो म्यूकस होता है, बलगम होता है, वो थोड़ा हार्ड होता है, उसको थोड़ा सा सॉफ्ट करता है और थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करके खांसी के द्वारा बाहर निकालते हैं, ठीक है। और एक्सपेक्टोरेंट वो होते हैं जो नाम से ही पता चल रहा है एक्सपेल आउट करते हैं, आपके जो म्यूकस है वो खांसी के द्वारा एक्सपेल आउट करते हैं, ठीक है। म्यूकोलाइटिक एजेंट में वो केमिकल्स आते हैं जैसे कि आप देख सकते हो कि एम्ब्रोक्सोल है और ब्रोमैक्सिन है, ये केमिकलों का आप म्यूकोलाइटिक में ध्यान रखना है, ठीक है। अगर आपको एक्सपेक्टोरेंट है, एक्सपेक्टोरेंट में दो टाइप के केमिकल होते हैं, ग्वाइफेंसिन और अमोनियम क्लोराइड, ठीक है। तो इन केमिकलों का आपको वेट कफ में ध्यान रखना है, ठीक है। आपको गिल्ली खांसी है तो आपको एक्सपेक्टोरेंट और म्यूकोलाइटिक एजेंट ध्यान रखने हैं, ठीक है। और कभी कभी आपको कफ सिरप में कोडिन भी देखने को मिलता है, तो मैं आपको यही कहूँगा कि आप कोडिन वाली कफ सिरप कभी न लें, और ख़ास तौर पे बच्चों में तो कोडिन की कफ सिरप कभी न लें, ठीक है, क्योंकि उसमें ज़्यादा नुकसानदायक हैं, आपको नुकसान पहुंचा सकती हैं, ठीक है। आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।